हाय एवरीवन जय जगन्नाथ केमती अच्छा आशा करछि भलरे थिबे। वीडियोटा हूँ संडे वाला व्लॉग। तो संडे रे ना मोर ऑलमोस्ट बहुत बिजी रूटीन थाए आपण माने देखिथिबे पूर्वरु, बट एबे मो मोर संडे रूटीन को चेंज कर देछि काहेकि ना यू धीरे धीरे बड़ होउछि त ता साथ टिके टाइम स्पेंड करिया को संडे टाइम जोटा कि आमे दी जन जगह अवेलेबल थाउ। तो सेति में संडे रूटीन टा को मु टिके रिलैक्सिंग रखछि, स्पेशली मॉर्निंग टाइम को। इवनिंग टाइम रे हां कोनोसी काम करिया को टाइम दे पारि, बट मॉर्निंग टाइम रे टिके हल्का फुल्का रोसई सहित घर क्लीनिंग फ्लिनिंग सब मु मंडे को शिफ्ट कर देछि ताकि घर काम सारला परे जो टाइम बंचिबो मु रियू को दे पारिबी। और आज हूँ संडे, जेहेतु संडे तो नॉनवेज खाया छाड़ी देछि जानथिबे। आ संडे नॉनवेज न खाइले ही बेटर कमे कहले, नॉनवेज खाइले ना बहुत ही काम बढ़ी जाए। आ संडे गोटे दिन जोटा कि फैमिली मेंबर्स आम समस्ते अवेलेबल थांती, रोसई रे ही जदि नॉनवेज बनेबे रोसई आ किचन क्लीनिंग रे ही टाइम पड़ाए, जोटा कि छुआ मानू टाइम दे हुएनी। तो से मुझे डिसाइड कले कि घर जो क्लीनिंग पार्ट मुझे रखे सब रिसेट कर बेडशीट चेंज ए सब जिन मुझे मंडे को शिफ्ट कर देछि। तो सकाळू इजिली केवल ब्रेकफास्ट बनैली, इजी ब्रिजी गोटे ब्रेकफास्ट बन कि गाधे पारिकी पूजा सारिकी लंच भी गोटे इजी बनईदेवी। तापर आराम से मुझे जिते टाइम हो पार रियू सहित टाइम स्पेंड करी। तो ये लंच प्रिपेयर करने को आसती। मॉर्निंग रे आज आम ओट्स स्मूदी कर देइथिली, ओट्स बानाना आउ एप्पल पकेकी, जोटा कि हेल्दी आ बहुत फिलिंग भोक भी लगेनी। तो एबे रियांस पे मु बसई दूथली खिचड़ी भात और डाली मिक्स करके, ता सहित आम भी बनई देबी एठी डाल रो पराठा बनैबी, ता सहित लक्की और चना डाली तरकारी। आपण मानक संडे रूटीन रे सब कौन कौन इनक्लूडेड थाए मते कमेंट रे निश्चित भाव में जनइबे। आउ एते सारा भल पाइबा सपोर्ट पाई ढेर सारा धन्यवाद। आमे माने बहुत जल्दी 80K हवा को जाउजनी, माने 80,000 फैमिली मेंबर आम ब्यूटी ऑफ लाइफ रो हवा को जाउची। तो सब्सक्राइब करिया को भूलिबेनी, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके 80,000 सब्सक्राइबर पूरा कर दियंतु। और एमती करी करी ना आपण मानक जदि वीडियो हेल्पफुल होची तले फ्रेंड्स फैमिली के सहित शेयर भी करंतु, ता द्वारा ना आमे बहुत जल्दी 100K कंप्लीट करि परिबा आउ आम चैनल वेरीफाइड हे परिबो। एटा मोर गोटे रिक्वेस्ट आपण मानकू। पड़ी जीव गोड़ रे तळे थोई कुकिंग करा। ओरल हाइजीन मेंटेन करने रिसेंटली मु बाय करी आगार सोनिक इलेक्ट्रिक टूथब्रश, जोटा कि यूज करके बहुत साटिस्फाई अच्छी। से भाविली आपण सहित शेयर करी। देखो ए ना आपको मिल जाव गोटे ट्रैवल फ्रेंडली केस, जो थी कि आपको इजिली ट्रैवल टाइम रे कैरी करके नहीं पारे। ए कौन कौन आपको मिल, यहाँ हूँ रिचार्जेबल आ वाटर प्रूफ, तो टेंशन नबार ना। देखो ये केस रे ओपन कले आपको मेन यूनिटा मिल जाव, जो थी कि आपको ब्रश हेड लगेबार अच्छी। आउ एटा USB चार्जिंग, तो आप चार्ज करके यूज करेंगे। ए विभिन्न प्रकार 5टी क्लीनिंग मोड्स देछि, जमि व्हाइट, क्लीन, सेंसिटिव, पॉलिश, मसाज एमती सब देछि। आउ पावर बटन देछि देख पारछु। आ जो ऊपर हेड देछि सेतिर आपण ब्रश रो हेड को अटैच करेंगे, बस सेतिर आपण ट्विस्ट कर देले आपनकर ब्रश हेड लागी गला। आउ ब्रश रो ब्रिसल्स बहुत ही सॉफ्ट अच्छी, तो आराम से आप यूज करेंगे। तो ये ना आपको एक्स्ट्रा 5टा ब्रश अटैचमेंट देछि, जोटा कि आप चेंज करेंगे, आपंकर अन्य फैमिली मेंबर्स भी यूज करेंगे। तापर ये गोटे पूरा माने छोटो ब्रशटा देछि देखि पारुथिबे, जोटा कि कौन कौन आपंकर क्लीन करिवो, किछि भी खाद्य पार्टिकल्स जदि रही जाइछि सेटा क्लीन करिवो। एटा होछि इंटरडेंटल हेड। आउ यूज करवा बा चेंज करवा यार हेड बहुत ही सहज, बस आप आधे जो स्टिक देछि ता देरे ट्रिक करके ट्विस्ट करदेले लॉक हो जाए और यूज करने रेडी हो जाए। तो या साथ आपको USB गोटे चार्जिंग केबल मिल जाव, जो थी कि आपको इजिली चार्ज करेंगे। और चार्ज कलापर ए लाइट माने जो चार्ज सरीज आपंकर लाइट फुली जो चार्ज हो, ये चार्जिंग जो इंडिकेटर आपे आपे ऑफ हो, तो आप जापर जे ए चार्ज फुल हो गला। तो आपको ऑन करने प्रथम आप यार पावर बटन को कंटिन्यूअसली प्रेस कले आप मोड चेंज करेंगे। आउ थे प्रेस कले आपको ऑन करेंगे, एगेन आउ थे प्रेस कले आपको ऑफ करेंगे। बहुत ही इजिली आपको यूज करेंगे। तो आपको यूज करिए बहुत इजी। आपको जमी नॉर्मली ब्रश आम यूज करती ना टूथपेस्ट लगे सेमती लगे हल्का पाटिकी ओदा करके ब्रशटा को ओदा करके आपको चलई पारे। ये जेहेतु आपंकर USB चार्जिंग रे ये चलो ना आपंकर इजिली एफर्टलेसली आपंकर दांत क्लीन हम, जहाँ स्टेन अच्छे से क्लीन हो।
तो ये ना गोटे सेफ्टी पर्पज ना 30 सेकेंड ना ये पज हो जाए ताकि आप जगह चेंज करेंगे आ 2 मिनिट ये ऑटो सट ऑफ हो जाए। यहाँ गोटे सेफ्टी फीचर जोटा कि बहुत भल लगे मत आउ इजिली ये दांत को क्लीन कर दिए। ए जो आउ गोटे सेट माने ब्रशटा देती जोटा कि इंटरडेंटल हेड जोटा कि पूरा सरुआ हेडटा कहली जदि आप दांत मझे किसी भी खाଇବା ए फसी जाइए देन ये ताको क्लीन करके बाहर कर बहुत हेल्प करे जोटा कि ओरल हाइजीन बहुत इंपोर्टेंट। खाद्य जदि दांत मझे रहे देन कैविटी होबार चांसेस थाए जोटा आमको बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करा पड़ता है। तो यार जो बाइंग लिंक ना मुझे कहबी एटा गोटे वर्थ बाइंग ओरल हाइजीन मेंटेन करने मस्ट हैव प्रोडक्ट है। जदि आप बाय करिया इंटरेस्टेड अच्छा डिस्क्रिप्शन चेक करने मुझे लिंक दे देछि। आफ्टर एव्री यूज आपको रनिंग वाटर रे जमती कि कहली ब्रश हेड को काढ़ी देवे मशीन रू आ रनिंग वाटर रे आपको क्लीन करके एयर ड्राई करके अगेन तार केस रे आप स्टोर कर पारिबे। यदि वीकेंड रे आपण माने बेसी काम रखिदेवे ना मु पूर्वरु जेतबेले रियान्स हेई नथिले आपण माने बहुत सारा वीडियो देखि दिबे। मु पूर्वरु संडे रूटीन टा मोर बहुत हेक्टिक थाए। सकाळ रे मोर घर रिसेट करियार थाए माने डाइनिंग रो कवर चेंज कर, चेयर कवर चेंज कर, सोफा थ्रो चेंज कर, बेडशीट पिलो कवर सब चेंज कर, लॉन्ड्री लगाओ ए सब रूटीन मोर संडे दिन ही थिला। आउ संडे दिन भी नॉनवेज जो खाऊलु तो नॉनवेज रे जहाँ भी स्पेशल बनाए आम तो से ना संडेटा केमी पलाए मुझे जानीपे और से जो बेबी नाला ना ये जिनसा फिल भी हो नाला कि मुझे संडे एत व्यस्त रोचे फैमिली टाइम टिके बीतई पारुनी। बट आफ्टर बेबी ना ये सब जिनस माइंड रे अटैक करे कि मु डेली रूटीन रे तो आम छुआ को से टाइम दे पारती। आजिकल लाइफ समस्त बिजी समस्ते किसी ना किसी काम करुँच आउ बिजी रही रिजन ये समस्ते चाहते घर को किसी एक्स्ट्रा मनी आसू जोड़ा कि आम आमर जहाँ इच्छा से बाय कर परिबा से आमर यूजेस रे आसू बा आमर हैप्पी पर्पज होता हो पिंधापी हो लगे हो बा खायापी हो जे बा बुलिया हो समस्ते चाहती किसी ना किसी आम घर बस किसी एक्स्ट्रा इनकम करूँ से आम समस्ते आजिकल बिजी। किए चाहूँ मोर घरे क्लाउड किचन करी खाଇବା बनैकी लोकों को देवी तो किसी मनी भी आसो मोर पैसन भी हम एमती बहुत किसी जो आम समस्ते व्यस्त रुहंती। तो मुझे गोटे जिनस आप सजेसन देवी कि संडेटा को जहाँ भी आप काम करूँ टी हल्का फुल्का काम करूँ टी टाइम दिंतु फैमिली कहीं संडे रिजन कह मतलब ये जे संडे रे मोस्टली आम समस्त फैमिली मेंबर घरे था समस्त छुट्टी थाए सांग होगी बसिक खातु टी टाइम स्पेंड करूँ जदि बुलिया को चाहते फैमिली टाइम रे टिके पार्क को जातु बसिक कथबार्ता हूँ एमती करने द्वारा ना आप जो पूरा सप्ताह बिजी रही पूरा सप्ताह जो काम कर गोटे घर को मैनेज करने को केते सारा जे काम थाए सेटा केवल गोटे गृहिणी बा गोटे होम मेकर ही फिल कर पारिबो। जो माने करना से माने केबे भी फिल कर पारिबेनी। तो जो जेते सारा काम कर संडे रे टिके अध घंटे भी हो घंटाटे भी हो आप जब फैमिली टाइम मेंटेन कले फैमिली टाइम एंजॉय कले देन पूरा सप्ताह भाई आपको एनर्जी मिल काम करने जोटा कि मुझे आगुरी फिल कर पारुनथली एबे ए रूटीन फॉलो करला परे से जिनसटा मु फिल कर पारुछि। रियान सहित घंटे भी जदि मु बितेई देली ना फ्री टाइम होगी सहित तार हस तार खेल मो सहित आउ से आम दी जन को सांगे पाई एत खुशी हुए ना ता खुशी देखिकी मोर सब टायर्डनेस पलाए। तो से मु संडे रूटीन टाक एमती रखी सिंपल आज खाଇବା पूरा लकी आउ चना डाली गोटे तरकारी बनाऊँगी सहित डाली पराठा जोटार कि मु रेसिपीटा बाय चांस शूट करी बट क्लिप गुड़ाक एडिट होगा माने रिलीट होगा तो सेयार करें आउ के बनइले निश्चित सेयार करी। नॉर्मली कौन करेंगे कहले डाली जो मु करी फ्रिज गोटे बाउल भाया मोर बड़ी जाता फ्रिज थिला तो से गोटे बाउल डाली को जमती आम पालंग प्यूरी बन कि से प्यूरी रे अटा दलती पालंग पराठा पाए सेमती से डाली को मो अटारे पकईकी दली रुटी बन दी जोटा कि डाल रुटी बहुत भल लगे लेफ्ट ओवर जिनस भी आप यूज होगला। तो से डाल पराठा मुझे बन दी ऑलरेडी आउ ए भितर लकी आउ चना डाली तरकारी बनाऊँ नॉर्मल आप मसला कषिकी लकी पकईदे आलू पकईदे चना डाली पकईकी भलसे कषिदेला मसलार गोटे ग्लास भाया पानी देकी लो फ्लेम रे 2-3टा सीटी लगेदेले आपंकर ये तरकारीटा रेडी हो जाए। लकी बहुत ही हेल्दी ए बहुत ही वाटर कंटेंट थाए तो बॉडी पे बहुत नीडेड आ वेट लॉस जदि करमती सब लकीर आइटम्स आप निश्चित ट्राए करेंगे। लकी तो मुझे अनलिमिटेड रेसिपीज ट्राए करे ब्रेकफास्ट स्पेशली मु बहुत रेसिपी ट्राए करे लकी रे
मत बहुत भल लगे आ हजबैंड को भी बहुत पसंद आसे जना भी पड़ेनि कि लकी है लकीटा मोस्टली लोक पसंद न थाए तो आपण मैंने ट्राई करेंगे मुझे आगू आहरी बहुत सारा लकीर ब्रेकफास्ट रेसिपी शेयर करी आपण मैंने स्पेशली लकीर तरकारी कहूँ गले लकीर राई गोटे अच्छी लकी चना डाल तरकारी गोटे अच्छी ये दुटा ही मो तरकारी कहूँ गले ट्राए करी आपण मैंने आउ कौन ए बनाती मत कमेंट रे जनइबे ताकि लकी तो ये सब बड़े अवेलेबल थाए सब सीजन रे जैकि देखी देखी विरक्ति लगे आपण मैंने जदि किसी नुआ रेसिपी देवे देन मु ट्राई करी आउ वीडियो रे निश्चित भाव में आपण ना देवी जे आपण रेसिपी बोली ए पड़िबो एते जोर धाउछि से कंट्रोल भी करि पारनु धीरे दौड़ा डायरेक्ट आपण मान सहित देखा पुणी संध्यारे संध्या देती संध्यारे एक्चुअली वीकेंड रूटीन जमीक कहली मुझे सिंपल रखी थाए आउ वीकेंड रे स्पेशली ठाकुर पूजा और संध्या समय ना बहुत समय ठाकुर पाखे बीतई पारे जेहेतु कमर टेंशन न थाए ना एटा करी सेटा करी तो ठाकुर को भी टे समय दे पारे से कहली सप्ताह गोटे दिन तो आपंकर रिलैक्सिंग डे हवा दरकार आउ संडे मुझे स्किन केयर हेयर केयर भी करने समय पाए एमती हेले राति जो मुझे शुए से ऑयलिंग कर दिए आ पूर्व रियान शुई सारापर फेस रे टिके स्क्रब आउ पैक लगे दिए सीट मास्क लगे दिए तो स्किन केयर भी टिके हो जाए मोर आ नहले एमती कौ दिन जब सका मत हल्का फुल्का ब्रेकफास्ट बनइबार थाए तो से भी मुझे फेस रे लगे लुगा कि काम कर दिए तो मोर स्किन केयर हेयर केयर भी हो जाए आपण मैंने पचारती अनु तुम घर केयर तुम केयर बेबीर केयर हजबैंड केयर एत भलसे केमती नौच यहाँ हूँ सब टाइम मैनेजमेंट आपणकर गोटे टू डू लिस्ट आप घर प्रिपेयर कर आप बहुत किसी करें तो बसवा को गोटे पर्सन एमती मत बसिया जमा पसंद नहीं बसबी जब मत घर सब कर्नर में कम देखा आ घर सब कर्नर में कम ही सब बड़े थाए आप जो कर्नर को बनइबे ना आपको लगे जमी से कर्नरटा धूली जाए डस्टिंग करदेवी जदि आप बसिया चाहिए बस ही पारती तो मुझे गोटे सेमती पर्सन बसिया चाहिए बसी पारे तो आज मत लगे कि फ्रिजटा को बहुत दिन है क्लीन करनी जाऊँगी फ्रिजटा को सब जिनस काढ़ी डीपली क्लीन कर दिए जिते सप्ताह को थे मुझे पनीपरिया भरे से वाइप कर दिए बट डीप क्लीन बहुत दिन है कर मैंने 1 मंथ पाखापाखि हो तो आज मुझे कहली डीप क्लीन भल भाव में करी आ डीप क्लीन करने फ्रिज्र ना मोर आज टू डू लिस्ट नाला फिर भी मु भाविली फ्री अच्छी तो कर दिए तो से गोटे ये क्लीनिंग सॉल्यूशन प्रिपेयर करे देखो ये 500 ml वाटर नहीं 500 ml वाटर रे ये देखो 2 स्कूप आप ऐड करेंगे खाଇବା सोडा जोटा कि मीठा सोडा कहते आम फर्मेंट करने जोटा यूज करती 2 स्कूप 2 टेबल स्पून खाଇବା सोडा ये ऐड कली नॉर्मल पानी रे तो ये जो क्लीनिंग सॉल्यूशन ना आप सबू जिनिस ऑलमोस्ट घर सबू जिनिस क्लीन कर यूज करे ऑल पर्पज क्लीनर कहींपारे आईटी मुझे व्हाइट विनेगर नहीं जोटा कि किचन रे आम खाଇବା जिनस यूज करती से देखो 1 चामच 2 चामच ये 2 चामच ऐड कलापर आउ 1 चामच मुझे ऐड कली देखो जो सोडारे विनेगारटा पड़ो ना से फेण फेण टाइप रहीपर ये ऐड करवा डिशवाश लिक्विड जेल मुझे विम लिक्विड यूज करे तो से 2 चामच ये ऐड करुच्ची 2 चामच जब ऐड करेंगे यहाँ माने स्ट्रंग होदी आप नॉर्मल डेली क्लीनिंग काउंटर टॉप होगा गैस स्टोव होगा देन आप 1 चामच यूज करेंगे मुझे यूज करके बहुत सारा पानी आउ थे ऐड कर दिए तो मोर किचन अलग रखिदिए बाथरूम टाइल अलग रखिदिए एमती करे आईटा मु बाथरूम भी यूज करे किचन मोर ग्लास डोर फ्रिज मोर डाइनिंग टेबल क्लीन करने एवरीथिंग बहुत बढ़िया से क्लीन हुए आउ डिसइनफेक्ट भी हो जाए जेहेतु ये व्हाइट विनेगार और सोडा अच्छी तो यहाँ गोटे माने केमिकल फ्री क्लीनर कहींपारे जोटा कि मुझे बहुत दिन यूज करे बहुत दिन तले भी आप सहित मे भी शेयर करी तो आपको आप कौन करेंगे एमती डायरेक्ट तो आप कपड़ा डुबे कि पोछि पारे बट मुझे गोटे स्प्रे बोतल को ट्रांसफर करके रखिनी बाथरूम गोटे अलग स्प्रे बोतल रखे जोटा कि टिके स्ट्रंग रखे अधिक टिके लिक्विड जेल आ सोडा पकई थाए आउ मु ऑप्शनल ऐड करुच्ची जो बास्ना हाँपाई लेमन ग्रास एसेंशियल ऑयल आपण पसंद कौन एसेंशियल ऑयल ऐड करेंगे जब न ऐड करा चाहते देन भी ठीक अच्छे किसी असुविधा ना
तो आपको भल भाव में मिक्स करेंगे टी फेणटा को शांति होगा देवे कहीं फेण हो डबार ढाले से पूरा ऊपर को उठी आसो तो रेस्ट कराया देवे किस समय तापर स्प्रे बोतल को ढाली देवे जदि बाथरूम यूज कर 2 चामच भीम लिक्विड ने 4 चामच खाଇବା सोडा ऐड करेंगे 500 ml वाटर रे आउ 3 चामच ऐड करेंगे व्हाइट विनेगार जदि आप नॉर्मल क्लीनिंग किचन यूज कर देन आप 1 चामच भीम लिक्विड आउ 1 चामच खाଇବା सोडा यूज करेंगे जोटा कि बहुत बढ़िया से क्लीन कर तो आपको यूज करके फ्रिज को क्लीन करी फ्रिज चारियाडे स्प्रे कर देगी 2 मिनिट आप छाड़देवे तापर ओदा कनारे पोछी आने पूरा फ्रिज बढ़िया बास्ना हवा सहित क्लीन हो डिसइनफेक्ट हो एफर्टलेसली क्लीन कर दिए क्लीनिंग सॉल्यूशन आउ निश्चित भाव में आपको ट्राई करेंगे और कमेंट जनइबे आपण घरे सबू स्टेन ये क्लीन कला कि नहीं स्विच बोर्ड जो स्टेन लगी थाए एप्लियंसेस को क्लीन करने सब किसी मुझे ही यूज करे इवन मो मंदिर भी मुझे अलग बनैकी रखी तो तापर भी स्प्रे कर क्लीन करे मासक थोड़े फ्रिज को डीप क्लीन करना बहुत जरूरी और डिसइनफेक्ट करना बहुत जरूरी बिकज आम रोषे घरे ऑलमोस्ट सब जिनस जहाँ आम रंधा खाद्य प्रिपेयर करती फ्रिज रखती घी बनवाई सर आम रखती बहुत वेजिटेबल्स रखती बहुत सारा जिनस रखती जोड़ा कि आम पेट भीतर भी जाए तो फ्रिजटा निहाती भाव में क्लीन रहा जरूरी तो मंथली वन्स हो आपको डीप क्लीन निश्चित भाव में करेंगे ये जो स्प्रेटा मुझे कहली ना आपको करेंगे जो फ्रिज अटैचमेंट अच्छी आप ओपन करके नॉर्मल डिशवाश जेल भल भाव में क्लीन करेंगे और ये आंटी स्लिप मैट पकईदेली जो थे कि जिनस एपटू सेपट हुए आ सब बोतल गुड़ाक भल से स्प्रे पकईकी पोछि नेली एबे सब जिनस को फ्रिज रे पुणी भरवार टाइम आउला मो फ्रिज डिसइनफेक्ट आउ ऑर्गेनाइज देखो फ्रिजटा के चकाचक देखा जाते बढ़िया बास्ना भी आस एसेंशियल ऑयल यूज करती ना स्प्रे रे आउ फ्रिज हो कि जेकोसी जगह जदि आप क्लीन करुँचे से जिनसटा यूज कर मजा ही किसी अलग पनीर ना मुझे बेसन बेसन किसी हंकर दही पानी एक्सट्रा छाणी दे कड आ सब पाउडर मसला अल्प तेल देके आपको मैरिनेट करके रखी देछि कैप्सिकम पियाज कटा दिया पियाज टमाटो कंचा लंका एति आपको दरकार आउ आमर रोल बना केचप मायोनीज चीज आपको जहाँ भी पसंद नहीं पारे अटा दलिया मुझे लच्छा वाला बनाऊँगी रोलटा लच्छा पराठा बना हम लच्छा पराठार रोल बना हम जोटा कि खाया पूरा फिलिंग हो पेट भी फुल मन भी शांति और स्ट्रीट फूड भाया भी लगे से बनाऊँगी ना अटा दलिया दही यूज करेंगे मो अटा प्राय 60% 40% मैदा तादे दही घरे बना दही और लुण टे देगी अटा दलिया को बसई जो फटाफट रोल रेसिपीटा बा फ्रांकी रेसिपीटा निश्चित ट्राई करेंगे छुआ को टिफिन भी दे पारे तो ये अदा रसुण कंचा लंकार पेस्ट टी मु 2 चामच ऑयल रे पकेली तापर ये ढेर सारा जो पियाज टमाटो कैप्सिकम ये सब काटिकी रखी ना लंबा लंबा साइज रे ताको सब ऐड करेंगे आप चाहिए गाजर भी ऐड करेंगे मोर एक्चुअली गाजर सरी जाइए तो मुझे ऐड करें गाजर को भी एमती लंबा लंबा काटिकी ऐड करेंगे पिला को हो हजबैंड को हो जहाँ को भी आप टिफिन रे दौरान ढेर सारा वेजिटेबल एक्चुअली ऐड कले बहुत भल तो ये जो आपको भल भाव में टी भाजी ने भल भाव में मीन्स बहुत भाजबे टी क्रंचीनेस थी चाइनीज आइटम गुड़ा जानते टी क्रंचीनेस थाए तो टी क्रंचीनेस थी आम जो मैरिनेट करके पनीर रखी ऐड करेंगे जेहेतु आम बेसन रे मैरिनेट करछंदी ना टिके टाइम टेकिंग लगे आपको यहाँ कुक हाँपाई जदि आप तरतर होकर कुक करेंगे भितर बेसन सब कंचा ही रही आ भल से पनीर रे तार कोटिंग आसबनी तो रोलटा खाइला बेलू आपको मजा आसबनी तो भल से टाइम देकी आपको कुक करेंगे जब दरकार पड़ुची ऊपर टिके टिके ऑयल आप पारे तो मुझे बहुत कम ऑयल बनवाई ये मुझे नॉनस्टिक ग्रिल पैन यूज करी जोटा कि मोर बहुत कम ऑयल यूज होती एमती मझे मझे टे सेपरेट कर दे ताद्वारा चारिआड़ को भल भाव में कुकिंग हो पार जय कर दियो जय जय हट कोई दियो हट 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 डोंट टच कोई दियो डोंट टच
डोंट टच बेबी। तबे रोल पाई आम रोटी प्रिपेयर कर नवा जोटा कि मुझे लच्छा पराठा बनाऊँगी बहुत इजी ट्रिक्रे लच्छा पराठाटा तो ट्राए करेंगे आ मोस्टली आप ट्राए भी करेंगे जो मैंने कमेंट रे जनइबे। तो ये गोटे बड़ साइज गुला नहीं ताको भल भाव में पतला करके बेली ने जिते पतला आप बेलिए से बढ़िया से लच्छा हम। तो आपको बेलिला देखो एमती ऊपर टी ऑयल आगे अटा बा मैदा देके आपको डस्टिंग करे आ हाथ में एमती फोल्ड करने देखो स्टेप वाइज मुझे फोल्ड करुँची आ बहुत इजी उपाय आप लच्छा पराठा को बन पारे किए कटिंग करके भी आपको बनाती बट मत यहाँ इजी लगे हाथ में एमती फोल्ड करनेली आ अदर साइड को एमती पछपटे दबे देली ऊपर टी अटा डस्टिंग करके हल्का हाथ में आपको बेली ने आउ जोरे प्रेसर देवेनि ना लच्छाटा आपंकर दबी जबार चान्स थाए और नहीं गरम तावा पकई नेली आ गरम तावा पकईला एपट साइड में एक्चुअली रुटी बनाऊली गोटे रिव्यू पाई आउ भल से दुई साइड को कुक कलापर जो भल से देखिए रेड रेड हो आसला ना पराठाटा तापर ऊपर आप घी हो बटर हो टिके लगे सेकी ने आपंकर लच्छा पराठा रेडी हो गला रोल पाई। नॉर्मली जो पनीर टिक्का आम बनइले एमती लच्छा पराठा सहित डायरेक्ट भी आप खाई पारे बट टिफिन फिफिन दवापाई एमती रोल बा टिके एक्स्ट्रा माने जो कहली वीकेंड स्पेशल बनवाई एमती मु ट्रिक अप्लाई कली रोल बनइली आपको अधारे टमाटो केचप आउ अधारे मायोनीज लगेली तापर जो पनीर टिक्का बनइले ताको ऐड कली आ ऊपर टिके मायोनीज आपको जब पसंद एक्चुअली मुझे बनाऊली मत बहुत मायोनीज पसंद से मुझे ढेर सारा मायोनीज ऐड कली हजबैंड को मायोनीज पसंद नुहे मुझे ऐड करनी आप चाहिए कंचा पियाज किसी ऊपर ऐड करेंगे बट मुझे तो ढेर सारा पियाज ऐड करी कंचा पियाज किसी ऐड करनी देखो चारिटी पनीर रोल रेडी हो गला और रियान से छड़ौची पनीर रोल खाइबा बोली ताको जना नहीं जे एते राग अच्छी फिर भी ताको टेस्ट लगुच जेहेतु से खाइबा ट्राए करूला आपण मैंने रेसिपी ट्राए करेंगे कमेंट रे जनइबे क्लीनिंग स्प्रेटा भी ट्राए करेंगे आ व्लॉगटा केमती लागला जनइया को भूलिबेनी वीडियो को गोटे लाइक देबे रहिली जय जगन्नाथ बाय बाय। टेस्टी कह दियो यम्मी कह दियो।